चलो बहुत अच्छा, बहुत शाबाश चल। तो भाई तुम्हारा भाई 150 kg मार रहा था आज, तो ये लगी नहीं, रॉड टूट गई। कोई बात नहीं, मारेगा तुम्हारा भाई, ये रॉड टूट गई इस वजह से लगा नहीं। चूतिया, जब से मैं रोड ढूंढने में लगा पड़ा, अब तो यहाँ रोड लेके वेट मार रहा। अरे भाई- कितना मार रहा? 150? तो भाई मार क्यों रहे हो? तो तुम मारोगे 150 वेट? तो ले लो ना भाई, ये तो रही रॉड। उठा के दे।